तेरी खैर जियो माशाल्लाह सोहना मौसम माशाल्लाह ते कणक ने ध्याड़े जी ते फ्रूट भी पके हैं माशाल्लाह ते नाल कलम जियो की बे करने हो जी ठीक हो हाँ खैर ठीक हो आज की बे करने हो नेचुरल पे वेखने हो हाँ ते की बटरफ्लाई पे वेखने हाँ नेक्या नो नबने माशाल्लाह बाशे वो तितलियां जड़े कलम माशाल्लाह ये पर फिरने सारे ना हाँ जी मेवा पक्का पे आए हाँ अल्लाह माशाल्लाह हाँ जी वाह तेरी खैर एक जबरदस्त एक थोड़े ही त्याड़े रहने ने जेड़े ये जो फ्रूट भी माशाल्लाह तेरी खैर अल्लाह ते ले भी पकी हैं ते ओ जिया वो इते लगा पे जी लेतर ते वेखने कौन हो जी अस्सलाम वालेकुम ओ सिंगाल दे रोरा खैर दे हो यारा ओ दिहाड़ी पदी ठेका दी यार हाँ चलता ना तासो रागले सवाबे ना माशाल्लाह कनाल पसू दी यार सिंगाल दे खैर 2000 कनाल दी ओ जिया माशाल्लाह तो ये एक दिन में कितना काट देते हैं एक दिन में द्रे कनाला कार ओ माशाल्लाह जबरदस्त जी ओ जिया तेरी मुश्किल काम है जी माशाल्लाह लेकिन ई कणका ला नहीं आया ये माशाल्लाह है भी सुने थे इधर आई जी गोभी ते गोभी मुक गई हूँ माशाल्लाह इतने मशेर कोई थका है काम कार करके तो जावा ते बहना है अस्सलाम वालेकुम ओ मशेर क्या हाल हो यार है तो की इरादा पे तो दो यार तो लगी नहीं भी आलू हाँ जी नाल खीरा नाल जड़े तो क्या ते कणक शणक भी इरा दिया कणक की लगी हाँ ते कपी नहीं है ला ले ते की को ठंडा कब से तैयार होया सन इंशाल्लाह अला अला ला नहीं है अला ते मसेरे ई गा सुन ई असगुर केड़ी जगह छ हो यार बस असगुर ने हिरा हो ना सदा निकलो जना कणका चो बने तो वे आउते अखियां उठ के तो जोल सदा अलग ही उठ के आउते ता जोला बने थे ओ बहुत दूर में देश ना हुआ चलो जोलने आ जा अल्लाह खैर की दे खुश रहे मसेरा इधर भी कणक कपी भई बर वो माड़ी है इतने लगे है जी पानी आलूआ जवान लाए पे टमाटर न बाग ते नाल ठीक कणक पे कणक के ते मसेर पे कपना है हाँ अल्लाह बोल नहीं हकना ते गड्डियां बनी नहीं पई जी है ए तेरी खैर ऐसे गड्डी बनी सी जी माशाल्लाह जी वाह ये जड़ी कपीनी उस सुबी ने होते रख दे रही जबरदस्त मशेर को गल नहीं कर रखना पर कामे ते लगा पाया तो बहुत मुश्किल काम है ही टठी कणों के बहु की कपी नहीं है सीधी सीधी तो कपी हुए नहीं है शेर बनना जी गड्डियाँ ये तेरी खैर होए जिया ये गड्डी पे बनी जी जिया बदी गई कितने दिन हो गए 4 ध्याड़ 4 ध्याड़ हो ध्याड़ा कभी काफी साइड ते गिरा में ये सारे जिमींदार है सब्जियां जी आटर पाँव अड़ा खीरे पेग हैं खीरा ना बाग कणो कपड़े ते तड़िस मार कड़े कलम तती आग तो बदे ना है असगोर गिरा माशाल्लाह ये सरो ते खीरे सरो भी कपी गई है लेट आई वालेकुम क्या हाल ने जी वालेकुम सलाम ठीक हो खैर ते की करने रहे काम शाम करने रहे नहीं मैं तो बैठे हैं तो अल्लाह बैठे बंदे और काम करने वाले बहुन है अल्लाह अल्लाह काम करने ते आपे रानी हो या आपे बड़े मजदूर मजदूर हाँ समझ गए टांग नहीं होने काम करनी थे आपे निगरानी करने हो जियो जबरदस्त मेहनत मजदूर लगी होनी है चंगी गल है और ठीक हो तुसी ते कितनी कुछ हो बोरे तो सनी माश कितने एक साल ने हो मैं हाँ हाँ तो पता होती ने मेरा ना उड़न जानी पैदाश यानी पाकिस्तान तो 2 साल बाद अल्लाह पाक तो सेहत देवे ते जिम्मेदारा ही करने रहे या और भी कुछ अल्लाह अल्लाह पहले होते काम जिम्मेदारा कहता है दुआना ओ अल्लाह अल्लाह 18 ट्राले टोटे तो निकले नहीं 18
ਇਹ ਦੁਆਣਾ ਨੇ हाँ जी ਰਾਤੀ ਤਿਆਰੀ ਇਧਰ ਹੋਣੇ ਆ मैनो जियो ऐसा ही नहीं रहते ने दवाने ਇਹ ਜੇ ਛੋਟੇ ਕੋਲ ਹੋਣੇ ਫਿਰ हाँ जी ਮੱਕੀ ਨਹੀਂ ਖਾ ਸਕਿਆ ਦਾ हाँ मांदे ते ऐसा ही रात देने के नहीं है दवाने ਹਾਂ इस बारी रात देने के नहीं ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ इस बारी दवाने नहीं खीरे ਨਾ ਬਸ ਨਹੀਂ ਇਹ ਦੁਆਣੇ ਨਹੀਂ ਵੇ हाँ ਪਰ ਟਮਾਟਰ ਨਹੀਂ हाँ हाँ ਪਰ ਆਲੂ ਨਹੀਂ आलू जियो ਤੇ ਆਲੂ रोते आलू खुश रहो जी खैर आ गया जी यसीन ते ही सारा आ गया जी इलाका छाजना मशहूर गिरा असगोर चढ़ने पासे यसीन है ते लेने पासे असगोर वाह जी इधर भी कणों पर कपने माशाल्लाह बहुत जबरदस्त स्पीड नाल ते कणों का भी बहुत जोर मारा है जो गिरा है ना मशहूर है जगह जिसे लकड़ियाँ शकड़ियाँ ना सारा काम मशीना भी तैयार हुई हैं भैया गाय बस अस्सलाम वालेकुम जी क्या हाल ने आज यसीन वाले के तौर पर फिरने आज बस अंदर आ गए दूसरा मुलाकात हो रही है हाँ माशाल्लाह खुश रहो जी दे ई अले ने के यसीन है आज यो ई बांड आया जबरदस्त अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है जी अरे आज किधर बच्चा कौन लगने हो सोलो लाना है जी असगुरेज बांडा बांडा लोगों माशाल्लाह इलाका चाहिए माशाल्लाह मकान भी बड़े पर जबरदस्त अगे तो जिम्मेदार है ये दो लड़के मैंने ते माशाल्लाह इधर बहुत बड़ी दुकान है माशाल्लाह ते क्या हाल है जी ऐसा ठीक हो है रे ते दुकान है खाली दाल सब यही रखी है ने आला ते की कोई जिम्मेदार नाल करनो या वांदे ते पेटो पढ़ाई है ने अल्लाह तो सा से दे ले भरा ठीक हो की पका खिडाने ऊपर बच्चा ओए पोतरिया पातरिया यो जबरदस्त ठीक हो जबरदस्त वटे ने कोठे चढ़े पान जी एरे निकले पान मकानात पे बढ़ने का बहुत जबरदस्त जादान कड़का जबरदस्ती वेलफेयर ने ट्रम्प ये पुराने बेटों का ही कोई अले में पे गप शप ई और केड़ा मलायत करे ना जी क्या हाल है अजगुर गिराम है माशाल्लाह ते की करने हो काम शाम तुसी जिम्मेदार कणो जिम्मेदार तो वांदे नहीं उनका कणका कपने अला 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 ओ अला नाल डबल डबल काम हाँ ओ जी ई कहीं ना खंबा यार जोंग ना टावर ते तुसी कणका शक्का नहीं कपने हो अला ते तू अला दो दुकान थे पढ़ने नहीं हो तालीम हासिल कर रहे हो जियो वालेकुम जी क्या हाल है माशाल्लाह ते कहीं ने करियाने नहीं है या अल्लाह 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 बैठो पण आई भाई ने गप शाबा से माशाल्लाह अल्लाह में जो मेला लाया बूढ़ा बंदा वहाँ करने जोगे तो है कुछ नहीं यहाँ हाँ जी खा के तो बस नून वाले सारे सोलर भी लाया ने होनी है क्या होनी लाया ने जी कुछ महीने डेढ़ हो गया ते लगे कुछ चंगा काम करना है बहुत सोना ओ तेरी खैर चलो अच्छी गाल है जी और चीज तो सांग को खुश रखे ने जी बस आज रहो शुरू ना नहीं यार मैं तो बात कर ओला बाहर के दूर बस दुबई से कर दुबई से होती हैं जहाँ जी जबरदस्त है ते ई हुन मैं असगुर गिराया ना ये संटो रे सेंटर जी बिल्कुल अल्लाह ने अपनाली ओ जबरदस्त खाने वाले पास मत जाना जी आधा गिरा से मुचाने पास कर लेने पास अदा लेने अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है जी हाल ने ठीक हो खैर है ते की माशाल्लाह शौक कहीं नहीं है पर करने हो की रखे ने गाइयां ना दांदा ना हाला दान चाहते कुछ जलसे वाले भी हैं ओ तेरी माशाल्लाह जबरदस्त जलसे वाला दान ते इसने की ना रखा मैंने हाँ मजनू ते कोई दौड़ा छोड़ा है 13 वारियां एक बार भी हाँ जी एक बार भी नहीं कोशिश एक बार भी है सारे यार नंबर आंडर है ते नाल दुआ जोट जोट मार कैस मर गया ओ नाउ टैडो ओए अच्छा अल्लाह पाक खैर करे थे बस बंदे शौकीन आवाज माले ना बड़ा होना ना जी वो नाल मेहनत होनी है हाँ अल्लाह पाक आसानियाँ करे जी थे बात और भी है कोई और भी हैं अल्लाह और कितने चार अलग और कार बात है चार हाँ चार अलग सही पके बड़े शौकीन हो ओ जी तेरे ने की ना रखी है ने रफा खान जबरदस्त जी माशाल्लाह ते सोहना वेड़ा है जी ते अपनी अपनी शौक है ई शौक तो खरी है हाँ जी बिल्कुल पुराने वडेरे ने शौक जड़ा है ना ओ जी इतने माशाल्लाह जी डेरा पे बनाने जवान और क्या हाल है जरा ठीक है
ते की पे करने हो की बनाने हो हला वो तेरी खैर ते आप ही लगे पे हो ओ जियो नाले नाले से ओ जियो इस अशरी है वाला माशाल्लाह चंगी गाल है क्या हाल है मेरा ठीक हो खैर अला आप अपने हथनाल पे करने हो हला ओ माशाल्लाह क्या हाल है जी ठीक हो खैर है ते तुसी मेरा हाल निगरानी पर करने हो ओ जियो माशाल्लाह गिराए ने बेचे जो ना यार चलो बंदा नाल एक अशरी भी मेलवे नाल जबरदस्त ओ की हाल है की पे करने हो लेतुर करने हो ओ गर्मी है जी धूड़े दे उन्हें को टोलके शोलके भी होने कणका ना लिया खत्म हो गए ओ नहीं जेज नहीं हाँ जबरदस्त अच्छी बात सिन्होंने बटे नहीं कान चढ़ी है इधर जी रक्षा ना अड्डा है माशाल्लाह ई पे इंजोड़ में ना पानी आला की करने हो जी कोई कहीं अला धनिया है ना दड़े जो होना है पे ओ जियो अगर भाई धनिया होना है ए और जगह तो काटे ना अल्लाह ती पानी रोज लाना पैना है हाँ 3 चौथे 5वें खैर इतने माशाल्लाह गर्मा गर्म समोसे की हाल हो यारा अल्लाह समोसा सेंटर माशाल्लाह माशाल्लाह अगरे गिराने रक्षण अड्डे ते आबो समोसे ती के केड़े जी को आलू आले या ते कीमे वाले भी बनाने होने हो हां रोजन कीमे वाले अल्लाह कीमे वाले जड़ा रोजन जी ते एवें जड़ा ये ते पकोड़े भी होने पकोड़े रोजन पकोड़े रोल अल्लाह एवें खाली समोसा जो ते लोग खानन पर समोसे हां है माल माल अरे चल वे सुन राती इंशाल्लाह ओ माशाल्लाह जी खानन पर खाने पीने के शौकीन जियो अजगर माशाल्लाह क्या हाल है कि तू आज समोसे खाने आ गए मजे दे होने मशेर पे तैयार करना है सूट क्या हाल है जवान खैर है ते कितने ना आजकल पे जोड़ा सी वीना है ओ जियो घर 2 ही हो हाँ क्या हाल है जवाना ते अजगर ने हो या किसी और गिराए ने हो अल्लाह गिराए जी डेरा माशाल्लाह रोजगार अल्लाह पाक गिराए जी देते हैं हाँ जो माशाल्लाह स्कूटर दे सर उन्हें तोड़े पावे ने जो इतने दुकान माशाल्लाह मशेर नहीं वो चल रही हो क्या हाल है जरा ठीक अल्लाह अल्लाह ना शुक्र क्या हाल है जी अल्लाह रक्षा रक्षा अदरों ने कितना कराया इधरों 120 120 आने वेनो ना या एक ही पास है ना अरे एक ही पास है ना यार मैं 120 रुपये बचा आंदा है पटिया जो मैं लगाया हुआ ओ तेरी खैर हो जो बे रहे हो अल्लाह दमा खाने हो माशा की दूध पिए दूध दही हाँ ओ तेरी खैर फुल शॉप है जी माशा बिरावा ओ खैर है की पे करना है ते की कुछ चोने छोने आप ही हो गाइयां अटको लानी ने ते बाद दूध बेचने आप ही मैंने ये बंदे कैन करने अल्लाह ते आजकल किलो का होलसेल ते की रेट है अल्लाह दुकानदार खड़ने 150 माशाल्लाह अल्लाह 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 ने हुक्म माशाल्लाह ई रावत के तो झोलना है मियाँ ढेरी था किलो मारावे हाँ जो जवान की पे करना हो कोई तुम मान लगना है को अस्करीमा खाना पे अल्लाह अल्लाह ते के तो ये तू केड़े माले ना है की ना शर की अल्लाह कब्र ने चढ़ने पासे माला ओ जबरदस्त ओ जियो गायियां भैया इस्तकबाल करनिया ना खलूते फील्ड ना कोई पाया करो ना यार अरे कल नवा माल है क्या हाल है उस्ताद जी खैर के तो जोल पे हो जी नमाज़ा ना टाइम है हाँ जी माशाल्लाह ते तुसी इधर नहीं हो असगर ने माशाल्लाह ते की काम शाम करने रहे हो काम मैं टीचर रहे हूँ अच्छा ओ माशाल्लाह केड़ी जगह इस्लामाबाद ये गवर्नमेंट ना या गवर्नमेंट अल विफाक ना जड़ो सी ना माशाल्लाह की नाम है तुम्हारा नज़ीर अहमद असगर वाले जियो अल्लाह पाक खुश रखे ना देखो और फिर हवा किधर में फिरना है आज सलम खान है ओ
ओ ये सीधा राह से लम्हाने में नहीं पे ते की बात है तेरे को पिराव को समोसे खासे माशाल्लाह ओ जियो ए माशाल्लाह जबरदस्त ये चौक ते बहु रौनक वाला है ये सीने वाले भी आने ते अजगर से लम्हाने वाले ते राह पूछने वाले भी बहु माशाल्लाह अजगर हैं ते ज्ञान ते उधर मुलाकात नहीं इधर हो गई मुलाकात है ते ये अजूर गिरान है चौ पासे केड़ा केड़ा गिरान है अजूर गिरान एक साइड से दरिया में हाँ हाँ एक साइड पे हजरो है अजरो एक साइड से खान है तली- एक साइड यासीन है निका यासीन ये चौ पासे एक गिरान लगने एक पासे दरिया है एक हाँ। पासे सभी खान हाँ। है मेरे पास ते कितने कुछ आबादी है आबादी साडी हो सी तकरीबन 4000 चार पाँच ते लोग ज्यादा की काम कर रहे हैं साढ़े लोग कोई जिम्मेदार हो ज्यादातर जिम्मेदार हो तो कोई लोग बाहर होना बाहर भी है। हाँ इंग्लैंड में भी कोई है अल्लाह अकबर, जबरदस्त ते मैं आगे कोई ऐसा नहीं वेक्सा मतलब कोई खगड़े जगड़े राधी हो सुनो तो भी वेक्सा हमारे राधी है ने हाँ आज खुश रहो ते आबाद रहो जी ते नाले तो भी मैं इतने सारे चाचिया इकट्ठे हुए होन ते माशाल्लाह लाला जड़ा एवं भी तुसा थोड़ा ना कुछ न कुछ गप शप खैर है, ठीक हो जी हो, खुश रहो ते आबाद रहो जी। इस पास आ गए जी यसीन थूम पटिया जी इकट्ठा होना यहाँ ये आ गए जी क्या हाल है बसेरा ठीक है लेतरे नाल तो नहीं किधर लगे हो वो है ना त्याड़े बहु कमाल है त्याड़े माशाल्लाह चौक है जी ई रास्ते तो जोलना आगे थे शीन का ते मियाँ टेरीदार ते ई जोलना है हाँ अला वाली या देखो क्या हाल है जी खैर है ते ई उजरा का है ना जी हेलो माशाल्लाह जबरदस्त जी माशाल्लाह ते ई निक्का यासीन है या बड़ा है अला बड़ा आगे वे ते इधर इधर ज्यादा है की वे ज्यादा धूम नहीं धूम है तू माने टहर लगे बना जी ओ माशाल्लाह जी खैर जी अल्हम्दुलिल्लाह ये टहर लगे बना तू वाह ठीक है पैकिंग हो गई हां हला गुजरा वाली थे साल गोट दे उस पास हां ओ तेरी खैर होवे जी साडे यासीन ने तोहफा है हला उस पास भी हुए अला कलम लगे भाई लेबर पार्टी अला या सारे थूमे लसन गार्लिक हाले जवान खैर की तुसी पे थूम पाने हो आ थूम ना दे कदाओ सौदा करने आ दे आने ना काम तेज है ना हला तुसी तुसा थूम लोड़े हां थूम लो ओए किते कर दो तुसी मैं आका मैं गुजरात वाली जो फिर के आऊं अल्ला गुजरात है फिर क्या आने हो ते सियालकोट नहीं है ना ये हला हला तुसा केदा या अपना है ने नहीं जी केन के आंदा यासीने जो हला यसीने जो ते और के तो अल्लाह खैर की दे बेसी ना हुकुम होया जो गुजरात वाली वे गुजरा वाले वो देश की डिमांड है ज्यादा डिमांड बहु है वाह जबरदस्त हो गया जी माशाल्लाह चाच ना माल वेना पंजाब अभी ये नहीं है पंजाब ना परों परले पंजाब तो खाली माल आना ही नहीं है तो भी वेना है जी अस्सलाम वालेकुम ओ क्या हाल है इन्हें अंदर अजगो ते यसीन आज माशाल्लाह ते की बा करने हो तुसी मैं भी जे ना कोड़ी काम में छोड़ जा हला हला गंदा तरिया ने भी आंदा ना हला ओ जियो हला तनिए अखुवत वेलफेयर यासीन खोर इतने पे ट्रैक्टर क्या रे बनिया बन के पे देना है और क्या रे ट्रैक्टर तो ही होने दी नाल कद्दू राते पा केले जी नहीं केड़े थे नाल केले खूबसूरती माशाल्लाह देखो क्या हाल ने किधर पे बहने हो खुया की रा दे ने हाँ कणो कलावात लगे बन कपड़े थे अल्लाह ओ चलो अल्लाह और ठीक अलैकुम क्या हाल ने की मेरे हाल को माले ने तैयारी करने हो साल नहीं बंदे लगे बन हाँ हाँ ते की को कभी कही जा रहे नहीं अल्लाह चाह
लेबर पार्टियां जी हाँ ते ट्रैक्टर ते नहीं कभी नहीं एक कणक ढठी पई है ना हाँ, ओके। ढठिया पई है जी ओ माशाल्लाह बनानी कणक ठीक उन्हों ना कप साइंस अल्लाह ज़बरदस्त हो गई जी यसीन बाजार ज़बरदस्त खैर है जी माशाल्लाह सारे बाजार ही रौनक बनी पई है जी यसीने ने ये फुल मार्केट है ओ जी तेरी खैर माशाल्लाह माशाल्लाह जी कम शाम लगे बन हाँ फिर आवा की पे करना है नमाज आ गए नमाज पढ़ी है अला बाकी सब क्या करिए ते काम शाम करने लग गया यार उस्ताद जी ना मौसम ना ओ जबरदस्त और ठीक हो खुश रहो जी मैं ये माशाल्लाह आज खुला रहा जेड़ी जगह थोड़े काट आई वो भी माशाल्लाह नाल नाल पे करना नहीं भी जी ते ज़बरदस्त काम है मकई हाँ जी थूम है ये भी थूम पे तैयार होना है हाँ जी, माशाल्लाह बेहतरीन फसल थूम ही नहीं माशाल्लाह यसीन गिरानी एंट्रेंस है जी ते नटोपा एरिया ये नटोपे ना है ते हाँ बंदे के पास जाओगे मजदूर आए पाए ये सारे खुश रहो ते आबाद रहो क्या हाल है ठीक हो आज के तौर पर फिर आने हो फिर न डरने हो पाए हाँ ते की वे को परफ्यूम की चला अगर हैं तो गया ते उधर मुलाकात नहीं हुई इधर हो गई मुलाकात है ते ये अजूर गिरान है चौं पासे केड़ा केड़ा गिरान है अजूर किराए एक साइड से दरिया है हाँ हाँ ते एक साइड पे हजरो है अजरो ते एक साइड से खान है एक साइड यासीन है लिखा यासीन निका यासीन लिखा यासीन ये चौं पासे एक गिरान लगने एक पासे दरिया है एक हाँ। पासे शरीफ खान है हाँ। लेने पासे ते कितनी कुछ आबादी है आबादी साड़ी होती तकरीबन 4000 पाँच 4-5 ते लोग ज्यादा की काम कर रहे हैं साढ़े लोग कोई जिम्मेदार हो ज्यादातर जिम्मेदार हो तो कोई लोग बाहर होना बाहर भी हैं। हाँ इंग्लैंड में भी कोई है अल्लाह अकबर, जबरदस्त ते मैं आगे कोई ऐसा नहीं वेक्सा मतलब कोई खगड़े यगड़े राधी हो सुनो तो भी वेक्सा हमारे राधी है ने हाँ आज खुश रहो ते आबाद रहो जी ते नाले तो भी मैं इतने सारे चाचिया कट्ठे हुए होन ते माशाल्लाह लाला जड़ा एवं भी तुसा थोड़ा ना कुछ न कुछ गप शप खैर ठीक हो जी खुश रहो ते आबाद रहो जी।